हंसत रहा। ट्रैक्टर द्वारा गन्ने की पेराई हो रही है यहाँ पे। ये देखिए हमारे यहाँ गन्ने की पेराई कैसे होती है लोकल स्तर पे। जो मीठा बनाया जाता है, मीठा यानी मीठा भेली, जोगिया के मीठा के भेली जो प्रसिद्ध है, जोगिया के भेली वो यहीं पे बनता है। देखिए कैसे गन्ने से रस निकाला जाता है, गन्ने का जूस कैसे निकाला जाता है।